जोहर की सनम को टेकिंग सांतल यूट्यूब चैनल आपे कुछ ताला मिटन रिक्रूटमेंट खबर अगु सेटर कदा ओका दो रेल पुलिस RPF रे रिक्रूटमेंट से धामधम फॉर्म फिलअप चला कना ओका को नीत दबित अरबुन अप्लाई मा सोसर बुन अप्लाई मा एजुकेशन क्वालिफिकेशंस एप्लीकेशन और सिलेक्शंस मेथड बाडाय लगिते निया वीडियो हेल्प खय मुंचे दबि नेल तबुन पे नीत बुन नेला सरासरी ओका इंडियन रेलवे तरफ खय ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जाहिर का नीत बुन ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ सरासरी गवर्नमेंट ऑफ इंडियन रेलवेज ऑफ मिनिस्टर्स रेलवे बोर्ड ओका दो डायरेक्टर RPF एकेडमी लखनऊ खोए निया एप्लीकेशन से ऑल अकदा ᱧᱟᱢ देखुन सब्जेक्ट प्रोसीजर फॉर द रिक्रूटमेंट ऑफ सब इंस्पेक्टर एग्जीक्यूटिव एंड कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव इन RPF एंड RPSF द चीफ डायरेक्टर RPF रेन गोटा जोन चिठी ओलाको कना जे रिक्रूटमेंट बुन हेबा सब इंस्पेक्टर एंड कांस्टेबल रिया वहीं जे रिक्रूटमेंट PDF बुन नेला निया PDF तो थोकन जुदा गया एटा रिक्रूटमेंट PDF खोय दो कारण नियर तो बुन नेला प्रथम रे दो ओका टर्म्स एंड कंडीशंस रिक्रूटमेंट रिया तारपर बुन नेला एजुकेशन क्वालिफिकेशंस तारपर बुन नेला सिलेक्शन मेथड और उन्ना कुछ बुन नेला determinations of vacancies the number of vacancies shall be filled by the ministers of railway oka vacancies te fill up on the ministers get decide nyela je 15% vacancies mena for the women se mahila ko 15% reservations mena और ex servicemen को लगी 10% अदो सनम नेल पड़ा को इन चिंता तो बाहर कारण डिस्क्रिप्शन थाना लिंक ओंडे को अब सरासरी अब निया ऑफिशियल PDF बुन डाउनलोड दे इन पर बुन नेला रिक्रूटमेंट प्रोसेस बुन नेला प्रथम दो हुआ CBT ओकर को मता कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट इन टाइम फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट ओकर PET तार पर बुन नेला डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस बुन नेला का एलिजिबिलिटी ऑफ कैंडिडेट्स माने ओका को कैंडिडेट्स बुन अप्लाई दे नेला का बुन ओका को भारतीय नागरिक बुन हुई लेखा बुन अप्लाई दे और बुन नेला का अब एजुकेशन क्वालिफिकेशंस जदी अब सब इंस्पेक्टर लगी बुन अप्लाई लगी तले अब दो मिनिमम एज 20 को 25 हुई तबना और कांस्टेबल लगी बुन अप्लाई कर अब दो मिनिमम एज 18 को 25 हुई तबना और एजुकेशन क्वालिफिकेशन बुन नेला का सब इंस्पेक्टर पोस्ट अप्लाई लगी अब ग्रेजुएशन पास हुई तबना और ओका को कांस्टेबल पोस्ट बुन अप्लाई कर अब जस्ट क्लास 10 पास बुन अप्लाई दे इन टाइम एज रिलैक्सेशन बुन नेला ऐसे छाड़ को मतलब छाड़ बुन नेला अब SC और ST को लगी तो 5 बछर छाड़ और OBC को लगी तो 3 बछर छाड़ जम्मू कश्मीर एंड OBC और ST को लगी तो 10 बछर और 4 नंबर और 5 नंबर पॉइंट तो नहीं मेन चुदा जे ओकय को लाहक को चक्री कर उनको लगी छाड़ मेना और 5 नंबर पॉइंट तो नहीं मेन चुदा जे ओकय को विधवा महिला को मेना को से जुदा गान को उनको को अप्लाई दड़िया टाइम ओकाटा गुरुत्वपूर्ण बुन नेला कैसे ओकाटा इंपोर्टेंट बुन नेला ओका फिजिकल मेजरमेंट जेमन नोडे बुन नेला UR से अनरिजर्व कैटेगरी और OBC को लगिया कोड़ा गिदरा हाइट से उसूल बुन नेला 165 सेंटीमीटर और कुड़ी गिदरा उसूल बुन नेला 157 सेंटीमीटर SC और ST को कोड़ा गिदरा को उसूल बुन नेला 160 सेंटीमीटर और कुड़ी गिदरा उसूल बुन नेला 155 सेंटीमीटर और जेहेतु कुड़ी गिदरा कोड़ाम दो बकु सोंगा तो कोड़ा गिदरा कोड़ाम बुन नेला अनरिजर्व कैटेगरी और OBC को 80 सेंटीमीटर अनएक्सपेंडेड और एक्सपेंडेड माने फुल होकर 85 सेंटीमीटर हुई तबना और SC और ST को कोड़ा बुन नेला 22 सेंटीमीटर अनएक्सपेंडेड बम फुल होकर और फुल होकर 81.2 सेंटीमीटर तम द ओका गोरखास माराथास डेवगार्ड्स क्यूमनसेस एंड अदर्स कैटेगरी की स्पेसिफाइड बाय द गवर्नमेंट उनको को लगी द हाइट 163 कोड़ा गिदरा को कुड़ी 155 सेंटीमीटर चेस्ट बोन नेला अनएक्सपेंडेड 80 और एक्सपेंडेड 85 सेंटीमीटर नेंगल प्राटन मिटे नेता थाना जे डिस्क्रिप्शन थाना लिंक ओंडे को सरासरी अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड दड़ा इन टाइम ओका को बड़ाई जिनिस बड़ाई जोंग जिनिस मेना तबना लारिंग लई सडिया बुना ओका इंपोर्टेंट बई जॉस दड़ी दा पे पढ़ा करते नेल तबन पे गति को मा थाले एनकान जोहार नोंडे की वीडियो मुचादा।